मेरा नाम रजत है, मैं कक्षा 8 का छात्र हूँ। मेरा नाम विजय है, मैं कक्षा 8 का छात्र हूँ। मेरा नाम विवेक कुमार है, मैं कक्षा 1 का छात्र हूँ। मेरा नाम आदित्य कुमार है, मैं कक्षा 8 का छात्र हूँ। आज हम सब ने मिलकर वॉशिंग मशीन बनाई है। जैसे कपड़े धोना दैनिक जीवन की एक महत्वपूर्ण गतिविधि है। हम सभी अपने कपड़े या तो हाथ से या मशीन से धोते हैं। वॉशिंग मशीन एक ऐसा उपकरण है